ये काला पत्थर का कालो डॉगी है। अब देख लीजिए, ये भी एक नेचुरल का है, बहुत बढ़िया लगता है। ये काला पत्थर का कालो डॉगी है ना भाई। देखो कितना आराम से बैठ गया, देख लीजिए, ये भी बहुत खूबसूरत वाला है। अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं। सर भी खुश होके वो मेरा फोटो ले लिया, सर भी वो फोटो भी मैं ले रहा हूँ। हाँ हाँ, वो भी चलेगा, ठीक है।